बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम फिजिक्स क्लास 9 चैप्टर नंबर 9 जो कि लास्ट चैप्टर है इस बुक का, उससे कम्प्रीहेंसिव क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इससे पहले एमसीक्यूज, शॉर्ट क्वेश्चन और कंस्ट्रक्टेड रिस्पांस क्वेश्चन की वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है चैनल पे, आप वो भी देख सकते हैं, या आप सर्च कर लें या चैनल की प्लेलिस्ट विजिट कर लें। फिजिक्स क्लास 9, केमिस्ट्री क्लास 9, मैथ क्लास 9, कोई भी लेक्चर, कोई भी टॉपिक जो आपको समझ नहीं आता, आप उसकी वीडियो देख सकते हैं। इस चैनल पर ना सिर्फ टॉपिक समझाया जाता है बल्कि बुक पे निशान भी लगवाए जाते हैं कि कितना लिखना है पेपर में, कितना इसका आंसर है, कितना याद करना है, सारे निशान लगवाए जाते हैं। तो इस वीडियो में हम कम्प्रीहेंसिव क्वेश्चन का सोल्यूशन देखेंगे चैप्टर नंबर 9 के। इनके निशान लगवाऊंगा आपको। इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है, व्हाट इज द मेन ब्रांचेज ऑफ फिजिक्स। फिजिक्स की मेन ब्रांचेज कौन सी हैं, उनको ब्रीफली उसको जो एक्सप्लेन करना है हमने। ये आंसर है बुक का, पेज नंबर 183 है, 183 पेज पे फिजिक्स की ब्रांचेज हैं, ये बनी हुई हैं, छोटी छोटी डिफाइनें लिखी हुई हैं, ये आपने सारी वहां पे बयान कर देनी है। ये अगले पेज पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, क्वांटम मैकेनिक्स, रिलेटिविस्टिक मैकेनिक, न्यूक्लियर फिजिक्स, पार्टिकल फिजिक्स, एस्ट्रोनॉमी, ये सारी एक्सप्लेन करनी है आपने। दो नेक्स्ट पेज पे भी हैं। ये जो सेकंड क्वेश्चन है, व्हाट इज मीन बाय इंटरडिसिप्लिनरी फील्ड्स ऑफ फिजिक्स, गिव एग्जांपल्स। बुक का पेज नंबर 185 है। ये इंटरडिसिप्लिनरी नेचर ऑफ फिजिक्स में बायोफिजिक्स, मेडिकल फिजिक्स, एस्ट्रोफिजिक्स, जियोफिजिक्स, क्लाइमेट फिजिक्स, इसके अलावा कंप्यूटेशनल फिजिक्स, ये 6 जो है फील्ड्स आपने एक्सप्लेन करनी है, इसका आंसर पूरा हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 इस चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, व्हाट इज साइंटिफिक मेथड, डिस्क्राइब द मेन स्टेप्स विद एग्जांपल। तो साइंटिफिक मेथड ये यहाँ से यहाँ तक डिफाइन है इसकी। बाकी इसके मेन स्टेप ये हैं, ऑब्जर्वेशन, हाइपोथेसिस, एक्सपेरिमेंट। ठीक है, ये चैनल पे लेक्चर अपलोड है, अगर आप समझना चाहते हैं तो वीडियो देख लें, आपको इंशाल्लाह समझ भी आ जाएगी। इस तरह इसके आगे बाकी मजीद पार्ट है, थ्योरी है, प्रिडिक्शन है, फाल्सिबिलिटी है, और लास्ट पे इसका लॉ। ये 7 इसके स्टेप्स हैं, इसमें एग्जाम्पल्स में समझाए गए हैं। तो ये अगर आप याद कर लेंगे तो ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 है, डिफरेंशिएट द टर्म साइंस, टेक्नोलॉजी एंड इंजीनियरिंग विद एग्जाम्पल। तो इसका आंसर ये टॉपिक 9.6 है, साइंटिफिक बेस ऑफ टेक्नोलॉजी एंड इंजीनियरिंग। ये इसका आंसर है। ये टेक्नोलॉजी क्या होती है ये बताया गया है यहाँ पे, इसके अलावा इंजीनियरिंग क्या होती है ये भी बताया गया है। बाकी ये नेक्स्ट पेज पे चलता जा रहा है, यहाँ तक आपको सारा एक्सप्लेन करना पड़ेगा। उसके बाद लास्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज स्कोप ऑफ फिजिक्स इन डेली लाइफ, गिव सम एग्जांपल्स। तो ये स्कोप ऑफ फिजिक्स जितना ही अंडरलाइन है आप इतना इतना याद कर लें। एक बार ये वीडियो जो है टॉपिक समझ लें चैनल से तो आपको बहुत फायदा होगा। ऐसे निशान लगाने से वो मज़ा नहीं आता याद करने में। तो इतना अंडरलाइन है, एटलीस्ट इतना तो याद कर लेना आप इसमें। यहाँ से फिर यहाँ तक भी अंडरलाइन, अगले पेज तक है ये, यहाँ तक। फिर उसके बाद ये क्वांटम मैकेनिक्स की डेफिनेशन। तो ये ऐसे लॉन्ग क्वेश्चन आपका ये भी कंप्लीट हो जाएगा। तो ये थे कम्प्रीहेंसिव क्वेश्चन लास्ट वाले चैप्टर के, चैप्टर नंबर 9 के। इसमें हमने सारे क्वेश्चंस का सॉल्यूशन देखा, बुक पे निशान लगवाए। इस चैनल पर केमिस्ट्री, मैथ और फिजिक्स के लेक्चर भी अपलोड हैं, सारे मैंने ऑलरेडी बता दिया है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अच्छा सा कमेंट भी कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जल्द, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।